हेलो आदाब साथियों, स्वागत है एक बार फिर से आपका द लिटिल लैपटॉप शॉप वाराणसी एंड रेणुकूट में। आज के इस वीडियो में हम असेंबल करेंगे एक पर्सनल कंप्यूटर को, जो कि होने वाला है i5 16GB रैम, 1TB हार्ड डिस्क और 128GB SSD के साथ। और इस CPU के साथ हम देंगे एक 20 इंच का फुल HD मॉनिटर। तो आइए देखते हैं इसकी असेंबली।